let them do the photographs first. Yeah, पहले photographs कर लेते हैं, फिर हम यार photos पहले कर लो बच्चों के साथ में ना. Champion. क्या? अरे हाथ तोड़ दिया. बाकी आ जाओ. आया Mino. विग्नेश. Mino, Mino. अरे सामने आजा, सामने आजा भाई. गर्वित, गर्वित. अरे बाप रे बाप रे बाप रे बाप. अरे बाप रे बाप रे बाप रे बाप. ओहो हो हो, आ गया बीच में बिल्कुल. ओ देखिए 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 ये देखिए ये देखिए. माइक माइक नीचे कर दे. हां माइक नीचे कर दे. हां Now the house is open for Q&A's, so please, aap jinko bhi question puchna hai, please point and shoot.
Yes, sir, go ya to mic de do ya to. Sir, both the judges ke liye question. Started. Sir. Sorry, can we get him a mic, please? Anu. Anu. Sir. My question to both the judges is, you both belong to prominent film families. So is that an added advantage while judging the show? And what qualities would you see in a good dramebaz? Sorry, we didn't get it. Sorry. The mic. Both of you belong to good prominent film families. So is that an added advantage while judging this show? And what qualities would you see in a good dramebaz? See, we have our benefits because he has a lineage of his parents are part of the film industry. Yes, it helps us. My parents were from Pune Institute acting there. So yes, it's in my blood also. It helps us because when you're seeing a talent, you should be able to judge them and bring out the qualities that you feel are right and we can nurture them. So being an actor and being a director, and maybe I used to act before, so it helps us to see and, you know, what is the quality that is different from the other kids. So we pinpoint and we take that out and it does help us. I think aside from the experience of being a part of the industry, you know, he's been a part of the industry for more than 25 years. I've been a part of the industry 16 years. We get an assessment, a general assessment, ki bache kaise perform kare, inme kya talent hai aur kya possible spark inme nikal sakta hai. There's no fixed format. It's also intuitive. And something guides you, so that helps in judging. But I think what helps the most, to answer your question most specifically, is that throughout the process, you can't imagine the fun we have. As judges, we enjoy every moment of seeing, you know, creativity. It's like seeing, you know, when you plant a seed and you see the first sapling grow. Wo pehli jo choti marm bilkul jo patte dikhte hain aapko. And you start to get that joy, that sense of growth, that sense of a journey. That is unbeatable. And then that stays with you in your heart. You know, so many of these bachas have gone on to achieve so much in life. But every time we see them anywhere, whether we meet them or not, there's a sense of pride and a bond, a certain love that you share for them. Let me take that because I think this is Omang's first season, but I can speak for Sonali and for me and the entire Z family. So my experience over these years has been India's Best Dramebaz mein, we go out of the way firstly to make sure that the children are having fun. Sabse zyada to hum unko laad dete hain. In fact, wo hamare set se jana hi nahi chahte hain. They want to just stay there, have fun. Parents ko bolna padta hai, chalo, jana hai. The other thing is that it's very structured in terms of timings. It's very structured in terms of how much time they have to give so that they get their rest, they get their sleep. Ye bachchon ki bahut zaruri cheeze hain unki growth ke liye at this stage. And the third thing is that hamare bachche na, agar aap dekho last season mein bhi, if you go and watch the finale episode, jo bachche choose ho rahe hain aur jo bachche eliminate ho rahe hain, eliminate hue bachche ro nahi rahe hain. जो चूज हो रहे हैं वो उनके लिए रो रहे हैं जो एलिमिनेट हुए. देयर इज नो सेंस ऑफ यू नो मैन ईट मैन व्हिच हैपेंस इन द रियल वर्ल्ड. द प्रेशर कम्स फ्रॉम व्हाट आई हैव टू बी बेटर देन हिम, ही हैज टू बी बेटर देन मी. हमारे यहाँ इट्स सच अ अमेजिंग बॉन्ड ऑफ फैमिली. दे आर हैप्पी फॉर ईच अदर, दे लव ईच अदर, दे सपोर्ट ईच अदर. एंड टू सी दैट ब्लॉसम नो, एंड टू सेंड दैट आउट इन टू द रियल वर्ल्ड एज एन ऑल्टरनेटिव मॉडल, कि ऐसा भी हो सकता है. आई थिंक दैट्स समथिंग वी एट आईबीडी टेक ग्रेट प्राइड इन. उमंग कुमार जी, आप 25 सालों के बाद वापसी कर रहे हैं. सही, आप कम बैक कर रहे हैं 25 सालों के बाद. तो मेरी कॉम से पैसे पहले जो 20-22 साल का गैप था, ये आप किधर थे इतना टाइम? सर 20-22 साल पहले, मेरी कॉम से पहले जो 20-22 साल का गैप था, आप कहाँ थे आप इतना टाइम? कहाँ था मैं पैदा हुआ था तब. बट नहीं, देखो माय कॉलेज लाइफ तो अलग था. कॉलेज लाइफ मतलब पहले थिएटर से ही स्टार्ट किया था मैंने, तो एक्टिंग मतलब मैं बोल सकता हूँ कि माय मम एंड डैड ने जो स्टार्ट मेरे में करा था तो बचपन से किया था. तो मैं ड्रामा परफॉर्म करते करते ही आया और बड़ा हुआ हूँ. पर जब कॉलेज के बाद एक मिनट जब मिला मुझे, तो
दो राह थी मेरे पास, एक तो होस्टिंग करने की और दूसरी सेट डिजाइन करने के लिए. तो साथ में चलते गए, तीन एडवर्टाइजिंग भी साथ में चल रहा था, होस्टिंग भी चल रहा था एंड सेट्स भी चल रहा था. तो करते करते मैं पहुंच गया ड्रामा मतलब डायरेक्शन में. डायरेक्शन करते करते इन्होंने बुलाया मुझे जज करने के लिए. बस ये मेरी जर्नी है. पर जब भी जहां गया हूं तो मजा करते आया हूं एंड फिल्मों में नहीं जा पाया, एक्टर नहीं बन पाया तो डायरेक्टर बन गया. सॉरी बट पूरी कसर अब निकाल रहे हैं. हाँ हमारे मंच पर पूरी कसर निकाल रहे हैं. पर जो एक मिनट में कर रहा था लगता है मुझे मैं वापस आज भी वही कर रहा हूँ. तो लेकिन जज बन के कर रहा हूँ, बस मजा कर रहा हूँ. दैट्स ऑल. Should we allow someone else to have a question? Yeah, but nobody's asking. Let's say, what? How do we coordinate with each other? I think we're just, brothers, and it's telepathic. He feels it, he says it, I say it, it's just, it happens, it's like magic timing. We're Karan Arjun on the show. We look at different aspects of how we choose a person. I would be looking at the directorial part. If I have to direct him, kaise main present karunga aur kaise chununga wo bachcho ko. He will be seeing the more of acting oriented. You know, main pura package dhoondta hu. Like usme stage presence hai kya, perform kar sakta hai kya. And Sonali Bendre ji sees the realism. To hum teeno ke alag alag, you know, pehlu hain, hum kaise choose karte hain. Lekin finally we come on to the same page. You know, dekhte hain ek dusre ko, isme spark hai ki nahi hai, ye कहीं पहुंच पाएगा नहीं. तो एक नॉड में समझ जाते हैं कि इसमें है, ये पिकअप करना ही है. कभी आपस में वो भी हो जाता है. हाँ, नहीं, नहीं, मैं अड़ जाता हूं या तो सोनाली जी अड़ जाते हैं, वो भी हो जाता है. और फिर एक दूसरे को चैलेंज भी देते हैं, भाई मैं प्रूव कर पाऊंगा, देख ये लंबी रेस का घोड़ा है, ये कुछ ना कुछ तो कर पाएगा, मैं चैलेंज देता हूँ. और वहीं बोलता हूँ कि मैं इसको पिक्चर में लेता हूँ, अब तू करके दिखा कुछ. तो वो झगड़ा होता है. लेकिन यस, वी अब सीजन लंबा है, देखते हैं आगे क्या होता है. हेलो विवेक, या हाय. बीइंग अ डोटिंग फादर to your kids in real life, to what extent does it help you to connect with the kids when they are, performing and once they are done with their act? I've always had this deep connect with kids. I've always loved kids. I've been the favorite bhaiya, the favorite chacha, mama, all of that in my house. Yeah, I've been the fun guy. So, and it's easy for me to connect. Being a father actually takes it to a deeper level. Like for example, अभी सीजन में एक बच्चा परफॉर्म कर रहा था और मुझे एक सेंस लगा कि इस बच्चे पे कोई बहुत ज़्यादा प्रेशर है, क्योंकि वो सिर्फ 10 साल का है लेकिन उसकी आंखें ऐसे लग रही थी कि वो 25 साल का हो गया. सो एक्चुअली वेंट एंड स्पोक आफ्टर हिज परफॉर्मेंस टू हिज पेरेंट्स बैक स्टेज एंड आई सेड कि यार आप इस पर प्रेशर तो नहीं डाल रहे. इज ही आर यू लुकिंग एट डूइंग दिस फ्रॉम अ परस्पेक्टिव कि इससे कमाएगा? बिकॉज दैट्स नॉट वॉट वी वॉन्ट ऑन आर शो. हम चाहते हैं कि बच्चों का टैलेंट जो है उसको हम तराशें, उभारें और पूरी दुनिया को दिखाएं कि कितने टैलेंटेड बच्चे हमारे देश में हैं. सो आवर्स इज नॉट टू क्रिएट अ फैक्ट्री कि ये मॉडल हमने निकाला है, अब इसके ऊपर आप पैसे छापो. दैट इज नॉट द एंडेवर एट ऑल. एंड दैट इज नॉट द जी टी वी एज अ चैनल ऑल्सो हैज नेवर हैड दैट मॉरल फाइबर, दैट एथिक टू लुक एट इट फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव. दे हैव ऑलवेज बीन मोर ऑफ अ फैमिली देन more of a commercial understanding. So that's the difference that has happened since I became a father. Now, there's more concern. Pehle main masti karta tha, khelta tha, I used to be bachcha, unke saath mein bachcha ban jata tha aur move on kar jata tha. But now, there's a more sense of concern ki in bachchon ke saath kya ho raha hai, what's happening in their personal lives, and how we can impact even that positively while they're there with us. Any dramebaz moment you remember in your childhood जिससे कि कुछ हंगामा हो गया था एंड यू गॉट अ रिस्पॉन्स, मतलब स्पॉन्टेनियस ड्रामेबाजी का कोई मोमेंट इन योर रियल लाइफ? ब्रो मैं अपनी ड्रामेबाजी की कहानियाँ सुनाऊंगा तो उमंग उसके ऊपर स्क्रिप्ट लिख के फिल्म बना देगा, इतने सारे हैं. बट इट्स इंटरेस्टिंग टू सी दैट दैट्स हैपनिंग इन द नेक्स्ट जनरेशन. लाइक नॉर्मली यस्टरडे वाज संडे, आफ्टर अ लॉन्ग टाइम आई गॉट अ ब्रेक एंड संडे की बारिश एंजॉय करने के लिए मेरा एक बहुत प्यारा सा सेरामिक मग है. उस मग में मैं अपनी चाय डाल के अपने घर के टेरेस के ऊपर एंजॉय करता हूँ एंड आई लाइक टू सी द रेन फॉलिंग, यू नो, जस्ट रिलैक्स देयर. अब मेरा बेटा है, उसके लिए उसके डैडा उसके हीरो भी हैं, तो उसको वो सब करना है जो डैडा करते हैं. तो मैं गया कहीं दो मिनट के लिए, भाई साहब मेरी कुर्सी में बैठे, मेरी मग उठाए और मग को गिरा के तोड़ दिया. अब तोड़ा, मैं वापस आया और मैंने कहा विवान ये कैसे टूटा, किसने तोड़ा? तो मुझे ऐसे ऐसे देख के बोलता है डैडा वो एक बहुत बड़ा कौवा है ना.
वो जो आके वो पेड़ पे बैठता है, वो आया था चाय पीने, आप गए, वो चाय पीने की कोशिश कर रहा था, मैंने उसको शू किया और उसने चाय का मग गिरा भी दिया, तो उसने पूरी स्क्रिप्ट लिख दी और मैं देख रहा हूँ अच्छा वो कौवे का नाम विवान तो नहीं था, और वो मुझे कह रहा है कौवे का नाम तो कौवा होता है, विवान थोड़ी हो सकता है, और हंस रहा है मुझ पर। सो वो ड्रामेबाजी कहीं ना कहीं जेनेटिक मटीरियल में पास डाउन हो रही है, बट आई एंजॉय इट यार, इट्स अ ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस टू सी दैट। हेलो सर, उमंग सर, मेरा सवाल आपसे है, सो यू हैव डायरेक्टेड युवा एंड अदर मूवी मैरी कॉम सर, युवा सब मैरी कॉम सरबजीत सरबजीत यस सर, बोथ द मूवीज वर लाइक यू नो इंस्पिरेशनल मूवी थी, अब आप बच्चों के साथ जज कर रहे हो राइट, तो हाउ डिफिकल्ट वॉज दैट फॉर जजिंग यू एंड हाउ मच हेल्प यू डू फ्रॉम विवेक जी एंड सोनाली जी फॉर जजिंग? ऑब्वियसली दे हैव मोर एक्सपीरियंस देन मी, एंड ये पहला सीजन है मुझे जज करना, एंड मूवी मेकिंग इज ईजियर देन जजिंग दिस शो, मैं ये कह सकता हूँ, बिकॉज जो ड्रामेबाज मिले हैं हमें एंड एक से बढ़कर एक है, एंड मुझे लगता है कि वहाँ तो डायरेक्शन करना मतलब माहिर एक्टर से काम निकालना है वो इजीली हो जाता है, यहाँ एक एक जो कैरेक्टर आ रहे हैं स्टेज पर और परफॉर्म कर रहे हैं इस अनबिलीवेबल, लाइक मैंने पहले भी कहा एक एक टेक में कर देते हैं, तो ये डिफ़िकल्ट लगता है कि मैं उनको जाने दूँ या सिलेक्ट कर लूँ, 140 पीपल में से 16 जन को सिलेक्ट करना है बहुत डिफ़िकल्ट था, तो ये टास्क ऑब्वियसली एक्सपीरियंस थे ये लोग, इसलिए मुझे बार बार ऐसे देखना था कि एम आई लाइकिंग इट और यू ऑल्सो लाइकिंग इट, मुझे तो हर बच्चा अच्छा लग रहा है यार, नहीं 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 यू हैव टू बी स्ट्रिक्ट, अच्छा यू हैव टू बी स्ट्रिक्ट, सो ठीक है ठीक है ठीक है, तो मैं थोड़ा बिल्कुल स्ट्रिक्ट नहीं है, ये पिघल जाता है दो मिनट के लिए, हर पांच बच्चों के बाद बोलते नहीं नहीं अब मैं स्ट्रिक्ट होने वाला हूँ, अब देख लेना वॉच मी आई एम गोइंग टू बी स्ट्रिक्ट, फिर उमंग वापस ऐसे दिखता है बोलता है अरे यार ये इतना प्यारा बच्चा है इसको कैसे एलिमिनेट करें, एंड ऑब्वियसली ये लोग दो सीजन से करते हैं, बोला नहीं नहीं यू विल हैव मोर डिफिकल्टी, आई सेड नो नो आई एम गोना बी वेरी स्ट्रिक्ट, एंड देन आई कैन वाउच लाइक you people can't say no to the talent that is there, it's like I would have taken all 140 because they are the future, but humko lena pada only 16, but baki log ko bola aap 2 saal ke baad mein aao, kahin kahin ko to maine bhi bola ki aapko film mein kaam de dunga, because I just couldn't say no to them, and the talent that we have on this show is out of this world, and I think it was very difficult for me to judge this show, very very difficult. ye audition bhi karte hain jab bachon ke characters ki requirement hoti hai, jab mere फिल्म्स के लिए या शोज के लिए बच्चों की कैरेक्टर की रिक्वायरमेंट होती है तो हम भी देखते हैं, बच्चों के ऑडिशन टेप्स हमारे पास आते हैं, तो हमें एक बेसिक आइडिया है कि बच्चे किस तरह से परफॉर्म करते हैं देश में, और जो हमारे ये बच्चे हैं उनमें बड़ी अच्छी कॉम्बिनेशन है, एक कि वो ऑडिशन भी बढ़िया करते हैं, मतलब परफॉर्मर बहुत ज़बरदस्त हैं, लेकिन एक इनोसेंस अभी भी है उन बच्चों में, वो अभी उनका वो एक जैसे मैं कहता हूँ ना कमर्शलाइजेशन वो नहीं हुआ है अभी भी, वो उनको इस मंच से प्यार है इसीलिए उस मंच पे हैं, और वो प्यारापन जो है ना वो बड़ा आपको मोहित कर देता है, यू जस्ट वांट टू कीप वाचिंग देम, दे आर सो क्यूट एंड बिल्कुल दिल से परफॉर्म करते हैं, वैसे क्यूट से याद है आप भी बड़े क्यूट लग रहे हैं, झंडे को डंडे की तरह पकड़ के, डंडे को झंडे की तरह पकड़ के, सर ऐसा कैप्चर वैप्चर मत करना, मुझे मेरी बीवी के पास जाना है घर वापस। हेलो सर, उमंग कुमार जी। यस सर। उमंग कुमार जी, मेरा एक आसान सा सवाल है। आसान सा? जी जी। ये बॉलीवुड का सबसे बड़ा ड्रामेबाज कौन है? बॉलीवुड का सबसे बड़ा ड्रामेबाज कौन है, ये थोड़ा आप मेरे को दुविधा में डाल रहे हो। हाँ हाँ, आपको पता है ये कॉम्प्लिकेटेड सवाल है, दैट्स व्हाई आपने पूछा है, बट सभी ड्रामेबाज है, एक से बढ़कर एक ड्रामेबाज है, हर फ्राइडे को एक ड्रामेबाज निकलता है और उसकी कीमत जांची जाती है, नेक्स्ट फ्राइडे दूसरे ड्रामेबाज है, मुझे लगता है सबसे बड़ा तो यहीं बैठा हुआ है, सबसे बड़ा ड्रामेबाज यह है, मैं इसका फैन रह चुका हूँ फ्रॉम लाइक यू नो युवा डेज एंड मस्ती डेज एंड क्या क्या काम। सर आप मेरे फैन हो, मैं आपका एसी हूँ। अरे अरे देखा, ये कहते हैं इसको, कहते हैं ड्रामेबाज। हेलो यार, इसकी ना अभी से ऑडिशन चल रही है उमंग की अगले पिक्चर की। I won't be surprised. I'm sorry. बोलिए। दीपक सर, आपसे क्वेश्चन है। ड्रामेबाज सीजन 1-2 काफी सक्सेसफुल रहा, तो थर्ड में क्या अलग और क्या नया देखने को मिलेगा दर्शकों को? अलग, अलग, अलग। यार नॉर्मली ना, सॉरी सर, नॉर्मली ना ये जो फिल्म मीडियम है ना, ये फिल्म हो टेलीविजन हो, ये डायरेक्टर्स का मीडियम है, तो ये हम एक्टरों को जब चाहे बदल देते हैं,
लेकिन ये ड्रामेबाजी का मंच है, तो यहां हम एक्टर डायरेक्टर्स को बदलते रहते हैं।